अगर आप भी करते हैं लड्डू गोपाल की सेवा तो उन्हें सुलाते समय ध्यान रखें ये जरूरी बातें। नंबर 1, सोने से पहले उनके हाथ पैर गुनगुने पानी से साफ करें। यह एक बच्चे की तरह उनकी देखभाल का हिस्सा है। नंबर 2, लड्डू गोपाल को सोने से पहले हल्के और आरामदायक वस्त्र पहनाएं। ठंड के मौसम में ऊनी वस्त्र और गर्मी में हल्के सूती कपड़े पहनाएं। उन्हें सुलाने से पहले छोटी आरती करें और मीठे स्वर में लोरी गाएं। नंबर 3, लड्डू गोपाल को सुलाने का समय निश्चित होना चाहिए। उन्हें रात में जल्दी सुलाएं, जैसे एक छोटे बच्चे को सुलाया जाता है, और दूध का भोग जरूर लगाएं। नंबर 4, लड्डू गोपाल को सुलाने के बाद कमरे में शोर शराबा ना करें, शांति का वातावरण बनाए रखें। नंबर 5, उन्हें सुलाने के बाद कुछ देर तक ध्यान लगाएं और प्रार्थना करें। लड्डू गोपाल के सभी भक्त चैनल को सब्सक्राइब करके जय श्री कृष्ण जरूर लिखें।